हमारे YouTube चैनल श्रीजी मेडिसिन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। वेलकम दोस्तों, सुस्वागतम। एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल श्रीजी मेडिसिन में और मैं हूं आपका होस्ट डॉक्टर दिनेश प्रजापति। दोस्तों, बिना रुके ही वीडियो शुरू करते हैं। जिस दवाई के बारे में हम बात करेंगे उस सिरप का नाम है टोरेक्स अलविदा खांसी सिरप, जिसको आज हम जानेंगे इसके फ़ायदे के बारे में, किन किन बीमारियों में इसका उपयोग किया जाता है और किस कंपनी द्वारा बनाया जाता है, क्या इसके अंदर जो सॉल्ट हैं, जो दवाई है, कॉम्बिनेशन वो क्या क्या है और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट हैं और डोज कितनी मात्रा आपको इस सिरप की लेनी है और क्या तरीका है लेने का। सभी बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। चलो बिना रुके वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, जो ये टोरेक्स सिरप है, टोरेक्स कंपनी द्वारा बनाया जाने वाला एंटी कफ सिरप है। अगर हम इसके अंदर दवाई की बात करें तो इसके अंदर डाइफेनहाइड्रामाइन और अमोनियम क्लोराइड और सोडियम साइट्रेट, ये 3 दवाइयों का इसके अंदर कॉम्बिनेशन है, जो कि मुख्यतः ड्राई कफ मतलब सूखी खांसी और बलगम वाली खांसी में इस्तेमाल होने वाली दवाइयाँ हैं। आपको अगर कोल्ड की दिक्कत भी है तब भी आप इस सिरप को ले सकते हैं। ये सभी प्रकार की खांसी में उपयोगी है, चाहे वो सूखी खांसी हो, सीने पर छुलन हो रही हो या आपको बलगम वाली खांसी हो, किसी प्रकार की हो, ये टोरेक्स नाम से ही आपको मिल जाती है। और रही बात इसमें मार्केट में टोरेक्स कंपनी द्वारा बनाई जाती है, टोरेक्स के नाम से ही ये मिल जाती है। और अगर हम इसकी डोज की बात करें, अगर आप एडल्ट हैं, 15 साल से ऊपर की आपकी उम्र है, तो आप इसको 5-5 ml दवाई आधे कटोरे गुनगुने पानी में घोलकर सुबह दोपहर शाम लीजिए। आपकी कितनी भी पुरानी खांसी हो, कितनी भयानक खांसी हो, कितनी तेज हो, सभी प्रकार की खांसी को ये तुरंत ही इसे पीने के बाद आपको राहत महसूस होती है। रही बच्चों में इसका उपयोग नहीं करना, क्योंकि बच्चों के टोरेक्स जूनियर के नाम से अलग आती है, छोटा सिरप आता है, वो दिया जाता है इसमें। और इसके ऐसे साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं है, थोड़ी नींद आ सकती है आपको, बस यही साइड इफ़ेक्ट होते हैं, इसके अतिरिक्त कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। और ये थी वीडियो। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में। तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। ये आपको मार्केट में और पैसे बताना भूल गए तो 100 रुपये में लगभग आपको ये मिल जाती है।